लगातार 3 दिन हो रही बारिश तो बाद कई जगहों ते बारिश के पानी ने मचाया अपना कहर। कई जगहों ते खेतीबाड़ी नूं बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया है। अजिहा ही कुछ देखने को मिलिया जलंधर च पैंदे कुक्कड़ पिंड, जमशेर खास, चाचोवाल और कई होर लागले पिंडां विच। बारिश के पानी नाल सब तो बड़ा नुकसान खेतीबाड़ी और किसानों नूं होया है। स्थानीय लोगों का कहना है ये जो होया है इत्थे जो पुल है उसकी वजह के नाल होया है। लोगों ने सरकार को मांग की है कि ये जो पुल है इसका काम जल्दी तो जल्दी करवाया जाए तां जो अगे तो ये दिक्कतों का सामना ना करना पवे। अठ खेत डुब गए उत्थे पट्ठियां दे जी। 10-10 फुट ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਫਿਰਦਾ, ਪਸ਼ੂਆਂ ਨੂੰ ਪੱਠੇ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਤੰਗੀ ਹੋਈ ਵੈਸੇ ਜੀ। ਤੰਗੀ ਆ ਜੀ, ਪੂਰੀ ਤੰਗੀ ਆ। 20-25 ਤੋਂ 30 ਪਿੰਡ ਆ ਸਾਰੇ ਲਾ ਪਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਨਿਕਾਸ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੁਲ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਔਰ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਜਮਸ਼ੇਰ, ਦਿਵਾਲੀ, ਜਡਾਲੀ, ਰਾਮਪੁਰ, ਪ੍ਰੋਣਾ, ਚਾਚੋਵਾਲ ਜੋ ਵੀ ਆ, ਮੇੜੂ ਚੇੜੂ ਸਾਰੇ ਚਾਚਾ ਪੁਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ। 7 ਫੁੱਟ ਦੀ ਡਾਫ ਲੱਗੀ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇਖੋ ਥੱਲੇ 20 ਤੋਂ ਲੱਗ ਉੱਪਰ ਤੱਕ। ਪਿੰਡ ਕੁੱਕੜ ਪਿੰਡ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜਲੰਧਰ, ਉੱਥੇ ਦਾ ਸਰਪੰਚ ਹੈ ਮੌਜੂਦਾ। ਤੇ 5-6 दिन हो गए बारिश बहुत पई है, मीह काफ़ी पै गया अलग अलग पिंड, हिमाचल तो हरियाणा पंजाब च। फसलों का नुकसान बहुत ज़्यादा है, जिमीदार भी बड़े परेशान है, फसल का पट्ठियां का भी बहुत नुकसान होया, लखा करोड़ों का भी नुकसान हो गया। ये पुल भी साडा पिंड का बहुत नीवा, काफ़ी देर तो हर साल यही इस तरह ही होंदा। हर एक साल बरसात के टाइम के पानी बहुत आ जाता, पुल के उपर बगन लग पैंदा ते आवाजाही ठप हो जाती है। स्कूल के बच्चों की पढ़ाई भी खराब होती है। पिंड वाले भी अलग अलग पिंड जिन्ने भी पैंदे है 20-25 पिंड पैंदे हैं, इस पुल के नाल संबंध रखते हैं, जल्दी जल्दी इहनूं उच्चा किया जाए। हाँ मेरी जमीन है, मैं ठेके ते लई आ, उधर मेरे घर दी आ, उधर भी झोना डुब्बा, ये भी डुब्बा के अजे पानी बढ़ता है, पता नहीं बई के नाल जिन्ने लोगों के नीवे आ सारे डुब्बे। मेरे इत्थे 18 खेत झोने दे आ, ठीक है जी, जिन्हां विच 14 खेतों में पानी फिरदा है। मैक्सीमम 30,000 ठेके के हिसाब नाल जमीन मैं पटे ते लई है, ठीक है जी। उसते 12 तो 15,000 रुपया खर्चा आया, देखो कितना लॉस। कोई इत्थे प्रशासन वगैरह कोई साथ नहीं लै रहा, कोई नहीं पुछदा किसी ने। तो 6 खेत साडे पट्ठियां दे मरे, और आ जिमीदार जिहड़े साडे भरा इन्हां दा बहुत ज़्यादा नुकसान है। इहदा 5-6 दिन तो मीह बारिश पैण करके झोना डुब गया। 5-6 दिन तो झोना हुण बचना निका, बहुत नुकसान आ। बाकी नूं भी बहुत नुकसान पहुंचा है। बाकी झोना खड़ा भी आ, वो भी डैमेज हो गया है। अपने 27-28 खेत है जी, वो 1.5 खेत डुब्बिया आ। जलंधर तो साहिल परमाहा की रिपोर्ट।